स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर। मैं आज आपको अपने सॉफ्टवेयर के जो अपडेटेड फीचर्स हैं उसके बारे में बताऊंगा और ये किन किन एग्ज़ामों के लिए ये सॉफ्टवेयर बेहतर है उसके बारे में चर्चा करूंगा। तो ये सॉफ्टवेयर सबसे पहले कि जिन लोगों ने एमपी हाई कोर्ट का भी रिसेंटली फॉर्म भरा है असिस्टेंट ग्रेड 3 का उनके लिए, और जो सीपीसीटी के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं, और जो भी टाइपिंग रेमिंगटन गेल या तो यूनिकोड मंगल पे टाइपिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हैं उन सभी के लिए ये सॉफ्टवेयर बेस्ट है। इसका नाम है टाइपिंग मेड इजी बाई सौरभ। इसको इंस्टॉल कैसे करना है तो उसकी डिस्क्रिप्शन पे मैं आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन पे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, या तो डायरेक्टली आप गूगल पे टाइपिंग मेड इजी बाई सौरभ करके सर्च कर सकते हैं और वहाँ पर जो लिंक खुलेगी वहाँ से आपको डाउनलोड सेटअप का भी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस सॉफ्टवेयर को देखते हैं कि इसमें वर्क कैसे करना है और ये मतलब किस तरह से और दूसरे सॉफ्टवेयर टाइपिंग सॉफ्टवेयर से अलग है। इस पे एकदम पूरा एग्ज़ाम पैटर्न पे जो वहाँ पर एग्ज़ाम होता है और जिस तरह का सॉफ्टवेयर यूज़ होता है एग्जैक्ट वैसा ही है। देखिए इस पे कैसे करते हैं। तो सॉफ्टवेयर को सबसे पहले इंस्टॉल करने के बाद हमने यहाँ से ओपन किया और ओपन करने के बाद जो है तो ये खुलता है ऐसे, ठीक है। तो लर्न टाइपिंग पे एग्ज़ाम सॉरी यहाँ पर ये लर्न टाइपिंग का एक ये हमारे पे सॉफ्टवेयर पे ये नया फीचर है, तो इसको अभी हम नहीं देखेंगे। इस पर क्या बेसिकली है किस फिंगर से किस की को प्रेस करना है, ये बेसिकली बिगिनर्स के लिए है। तो जो बिगिनर्स है वो लर्न टाइपिंग पे जा कर के कैसे क्या टाइप करना है किस फिंगर से वो देख सकते हैं। और हम देखते हैं अपना मेन एग्ज़ाम से रिलेटेड। तो स्टार्ट एग्ज़ाम पे मैंने क्लिक किया और उसके बाद हम यहाँ पर अपना नेम इनपुट करते हैं, सपोज कोई भी नाम इनपुट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर टाइम ड्यूरेशन सेलेक्ट करते हैं। तो टाइम ड्यूरेशन हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया 2 मिनट का सेलेक्ट करते हैं, और उसके बाद हिंदी और इंग्लिश कौन सा हमें करना है तो हम हिंदी का सेलेक्ट करते हैं। और उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे पैराग्राफ्स दिए हुए हैं, हम कोई सा भी पैराग्राफ सेलेक्ट करके यहाँ से, हाँ एक चीज़ और, अगर हम हिंदी कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करना होगा इंडिक इनपुट 3। अगर क्या है कि हमने इंडिक इनपुट 2 इंस्टॉल कर रखा है तो इंडिक इनपुट 3 आप इंस्टॉल कर लें। उसकी भी लिंक भी हमारे ये हेल्प बटन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको मिल जाएगा, है ना। और आप अगर इंडिक इनपुट 2 यूज़ कर रहे हैं तो आपको 2 बार स्पेस प्रेस करना होगा, उससे बचने के लिए आप इंडिक इनपुट 3 का यूज़ करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिगिन टेस्ट हमने स्टार्ट कर लिया है। यहाँ पर जैसे हम लिखेंगे प्रकरण दिया हुआ है, और देखिए इस पे जो हाई कोर्ट का एग्ज़ाम होगा ना या कि और कहीं भी, स्पेशली हाई कोर्ट के लिए, तो यहाँ पर एग्जैक्ट ऐसा ही लगभग मैटर भी वहाँ पर दिया रहता है। वादी, प्रतिवादी, न्यायालय और आराजी नंबर, इस तरह से रिलेटेड इस तरह के सारे वर्ड्स वहाँ पर दिए रहते हैं। तो जैसे देखिए यहाँ पर जो भी वर्ड्स हम टाइप कर रहे हैं वो ग्रीन से कन्वर्ट हो रहा है, और अगर हम कोई भी वर्ड गलत टाइप करते हैं तो क्या होगा, वो रेड से कन्वर्ट हो जाएगा और हमें येलो कलर से इंडिकेट कर रहा है यहाँ पर कौन सा वर्ड एक्चुअल पे भी हमें टाइप करना है। अगर हमने जैसे यहाँ पर गलत वर्ड टाइप कर लिया है, अभी क्या हम इसको सुधारना चाहते हैं तो हम इसको सुधार भी सकते हैं। तो बैक स्पेस करके हमने निर्विवादित ये किया और ये सही हो गया, तो ये ग्रीन से कन्वर्ट हो गया है कि सड़क। अब ये सड़क पे डा के नीचे बिंदी, हमने बिंदी नहीं लगाई, देखिए रेड से कन्वर्ट हो गया। अब इसको सही करना है तो यहाँ पर हम बिंदी लगा करके इसको ठीक करते हैं। तो देखिए ग्रीन से कन्वर्ट हो रहा है ना, रेड ग्रीन ऐसे ही यहाँ पर टाइमर भी चल रहा है। और यहाँ पर टोटल की स्ट्रोक, बैक स्पेस, एरर वर्ड हमने कितने, देखिए हमने यहाँ पर 2 गलत वर्ड टाइप किए हैं, यहाँ पर एरर वर्ड बता रहा है, करेक्ट वर्ड 8 है, टोटल टाइप वर्ड्स 10, पेंडिंग वर्ड्स, टोटल वर्ड्स 400 वर्ड आपको टाइप करना है 10 मिनट के अंदर। और जैसे जैसे हम टाइप करते जाएंगे यहाँ पर ये क्या होगा, अगला वर्ड इंडिकेट करता चला जाएगा। स्वीकृत, जैसे टाइप करते जा रहे हैं ये क्या होता जा रहा है, अगला वर्ड इंडिकेट करता चला जा रहा है। और 2 मिनट का हमने सेलेक्ट किया था, यहाँ पर ये ऑटो सबमिट हो जाएगा। अगर चाहें तो
सबमिट बटन से क्लिक करके भी हम सबमिट कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये नाम दिखा रहा है, टाइमर और ग्रॉस स्पीड, नेट स्पीड, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिखा रही है। इसके बाद हम फिर से टेस्ट अगेन करके फिर से टेस्ट दे सकते हैं, या तो डायरेक्टली एग्जिट टेस्ट करके हम बाहर भी आ सकते हैं। जैसे मैंने एग्जिट टेस्ट पे क्लिक किया तो यहाँ से हम बाहर आ गए। एग्जैक्ट ऐसा ही स्टार्ट एग्ज़ाम करके। अब यहाँ एक चीज़ और है, इस पर क्या है कि जब तक ये सॉफ्टवेयर एक्टिवेट नहीं होगा, इस पर आप कोई सा भी पैराग्राफ सेलेक्ट करेंगे तो ये सिर्फ और सिर्फ एक ही पैराग्राफ ओपन करेगा। हमारा क्या है, ये सॉफ्टवेयर पे ऑलरेडी एक्टिवेटेड है, इसलिए क्या हो रहा है, इस पे सारे पैराग्राफ्स ओपन हो रहे हैं और जो भी है वो सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं। इवन आप खुद के पैराग्राफ भी इनपुट कर सकते हैं। यहाँ पर अपना जो भी पैराग्राफ का नेम होगा वो डाल करके, जैसे सपोज कर दिया रॉ करके हमने कुछ किया, ठीक है ना। और यहाँ से हम हिंदी इंग्लिश कैसा पैराग्राफ इनपुट करना चाहते हैं वो करके यहाँ से हिंदी सेलेक्ट करके, या तो डायरेक्टली आप कॉपी पेस्ट इंटरनेट या कहीं से भी मैटर ले करके कॉपी पेस्ट करके भी डाल सकते हैं। मेरा नाम सौरभ केशरवानी है, ठीक है, मैंने ये किया। अभी यहाँ पर ये इनपुट करेंगे तो डाटा सक्सेसफुली इंसर्टेड। अभी हमें इसको देखना है कि रा कहाँ पे आ रहा है, रा नाम का जो भी है। तो जैसे ही हम यहाँ पर हमने हिंदी करके इनपुट किया था, तो यहाँ पर आप हिंदी जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको रा करके आप सर्च कर सकते हैं। अभी क्या है, यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट है इसलिए आर नहीं लिख पाएगा, इसलिए हम यहाँ से ये देखते हैं। या तो डायरेक्टली आप इंग्लिश सेलेक्ट करके भी कर सकते हैं। देखिए ये आर करके दिख रहा ना, रा करके। अभी हम बेगिन टेस्ट पे क्लिक करेंगे तो जो हमने इनपुट किया था वो यहाँ पर आ चुका है। मेरा नाम सौरभ, एग्जैक्ट जैसा है वो वहाँ पर वैसा बताएगा और हम यहाँ से सबमिट करके फिर से दे सकते हैं। हम जैसे टेस्ट अगेन पे हमें क्या करना है, एग्जिट टेस्ट पे फिर से टेस्ट अगेन पे भी हम क्लिक करके फिर से टेस्ट दे सकते हैं। और चलिए हम अभी इंग्लिश का देख लेते हैं कैसे क्या करना है। तो हमने यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना है। इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद जैसे मैंने किया, यहाँ से सौरभ किया, 1 मिनट का करते हैं इंग्लिश बिगिन टेस्ट पे। यहाँ से हम सेलेक्ट करते जाएंगे, जो जैसा भी वहाँ पर अगर गलत करेंगे तो रेड से इंडिकेट होगा और सही करेंगे तो ग्रीन से कन्वर्ट होगा। एग्जैक्ट ऐसा ही पैटर्न, एग्जैक्ट ऐसा ही जो फॉर्म दिख रहा है, ऐसा ही फॉर्म आपको आपके एग्ज़ाम के लिए एग्ज़ाम सेंटर पे दिया जाएगा। और इसी तरह के एक टेक्स्ट बॉक्स होगा जहाँ पर आपको टाइप करना है और सामने ऊपर जो होगा वहाँ पर आपको दिखेगा कि क्या टाइप करना है। यहाँ पर टाइमर चलता रहेगा और जैसे ही टाइमर आपका कंप्लीट होता है ये ऑटो सबमिट हो जाएगा। और अगर आप टाइम से पहले, टाइमर जो चल रहा है 10 मिनट का टाइम अगर रहेगा उससे पहले आप कर लेते हैं तो डायरेक्टली आप सबमिट करके अगले वाले सेक्शन पे पहुँच सकते हैं। अब यहाँ पे हम टेस्ट अगेन पे क्लिक करके देख लेते हैं। तो और एक चीज़ और है, जैसा कि अभी हम इस पर अभी क्या है, देखिए योर सॉफ्टवेयर इज़ नॉट एक्टिवेटेड बिकॉज दिस सॉफ्टवेयर इज़ नॉट फुल्ली एक्टिवेटेड। ये सॉफ्टवेयर अभी फुल्ली एक्टिवेट मैंने नहीं किया है। अभी एक्टिवेट करना है हमको, जैसे ना एक्टिवेट सॉफ्टवेयर पे क्लिक करेंगे। ये मैंने आपको दिखाने के लिए ऐसा कर रखा है। टेस्ट अगेन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मैं ये सिस्टम आईडी के थ्रू की जनरेट होती है, तो ये सिस्टम आईडी आप मेरे को सेंड करेंगे तो मैं आप उसके बेस पे आपको की दूंगा। और ये 199 रुपीज़ का है। और जब तक आप परचेज नहीं करेंगे सिर्फ और सिर्फ एक पैराग्राफ ही ओपन होता रहेगा और उस पर क्या है, और ना ही आप इनपुट कर सकते हैं। मतलब आप जब तक एक्टिवेट नहीं करेंगे इनपुट नहीं कर पाएंगे। ये बेसिकली आपको एक टेस्टिंग पर्पस के लिए दिया जा रहा है, ट्रायल वर्जन, कि इस पे आप एक पैराग्राफ देख लें कैसा है। और मुझे नहीं लगता और कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि आपको ये फीचर देगा खुद के पैराग्राफ इनपुट कर पाना और इस तरह का एनवायरनमेंट जैसा एग्ज़ाम सेंटर पे रहता है। तो यहाँ पर इसके बाद मैं की दूंगा, उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर करने के बाद एक्टिवेट करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, सॉफ्टवेयर एक्टिवेट होगा। अगर गलत बताता है कि गलत है, मैंने ऐसे ही डाल रखी है। अब ये चलिए एक चीज़ और देख लेते हैं, इस पर वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है तो चलिए हम जल्दी जल्दी करते हैं कैसे क्या करना है। और एक चीज़ और, इस सॉफ्टवेयर का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे हमारे आपको मिल जाएगा और आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। और एक चीज़ और, आपको कैसे क्या
हिंदी इंडिक इनपुट 3 इसके लिए प्रॉब्लम होती है। तो हेल्प बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, स्टार्ट एग्जाम का हेल्प बटन है, यहाँ पर आपको इंडिक इनपुट 3 डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। 64 बिट 32 बिट दोनों ऑप्शन है। और स्पेस की आपको 2 बार अगर प्रेस करना पड़ रहा है तो आप निश्चित रूप से इंडिक इनपुट 2 यूज कर रहे हैं, तभी ऐसा हो रहा है। और कुछ लोगों की प्रॉब्लम क्या रहती है कि वो टाइप तो करते हैं, हिंदी इंस्टॉल भी कर रखा है उन्होंने, बस जब टाइप करते हैं तो क्या होता है, इंग्लिश आता है। तो क्योंकि यहाँ से आप हिंदी सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं, और अगर सेलेक्ट कर रहे हैं तो आप अगर कुछ प्रेस कर रहे हैं, जैसे डी से का आता है तो डी आप प्रेस कर रहे हैं तो कुछ और आ रहा है। तो आपने कर क्या रखा है, यहाँ से रेमिंगटन गेल जो है वो सेलेक्ट नहीं कर रखा है, इसलिए वो ऐसा आ रहा है। तो आप यहाँ से रेमिंगटन गेल भी सेलेक्ट करें। यहाँ पर जैसे देखिए, यहाँ पर ये लैंग्वेज बार है, इस लैंग्वेज बार पे हम जाएंगे, यहाँ से हिंदी सेलेक्ट करेंगे और हिंदी के बाद यहाँ पर इंडिक इनपुट 3 करेंगे और यहाँ पर एक सेटिंग दिखेगी। सेटिंग पे जाकर के कीबोर्ड स्टाइल है, अब कीबोर्ड पे रेमिंगटन गेल सेलेक्ट है इसलिए मेरा ये आ रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर डिफॉल्ट रूप से ये क्या होता है, हिंदी ट्रांसलिटरेशन ऐसा सेलेक्ट रहता है, तो रेमिंगटन गेल नहीं रहता है। तो आपको रेमिंगटन गेल एक बार ही ये प्रोसेस होगी, उसके बाद आपको दोबारा ऐसा कुछ नहीं करना है। चलिए, मैं जो बिगिनर्स हैं उनके लर्निंग के लिए आप बता रहा था कि उसको कैसा करना है। ये मैंने अभी ये नया फीचर्स अपने सॉफ्टवेयर पे ऐड किया और बाकी सारा चीज़ें आप लोगों ने देख लिया है। कॉन्टैक्ट अस पे आप देख सकते हैं, ये नंबर है, आप किसी भी मीडियम से हमें पे कर सकते हैं। ऑनलाइन भी आप पे कर सकते हैं परचेज द की करके, जिससे क्या होगा, ब्राउज़र ओपन होगा और वैसे आप पे कर पाएंगे। तो लर्न टाइपिंग, चलिए हम देखते हैं कैसे क्या करना है। तो ब्राउज़र हमारा ओपन हो रहा है, हम लर्न टाइपिंग का देख लेते हैं। हमने लेसन 2 सेलेक्ट किया है, नेक्स्ट कोई सा भी लेसन सेलेक्ट करके जैसे स्टार्ट टाइपिंग लर्निंग पे करेंगे तो हमें इंडिकेट कर रहा है कि हमें लेफ्ट मिड फिंगर से हमें टाइप करना है, लेफ्ट हैंड के फर्स्ट फिंगर से। तो यफ हमने प्रेस किया, यफ प्रेस करना है हमें, यफ प्रेस करेंगे तो देखिए हमने 2 बार एफ प्रेस कर दिया, इसलिए क्या बता रहा है कि अभी एक्चुअल में एफ के बाद टी है तो टी हमें प्रेस करना, तो मैंने 2 बार एफ प्रेस कर दिया, इसलिए बता रहा है। स्पेस प्रेस किया फिर भी गलत है, क्योंकि गलत हमें एक्चुअल में करना क्या, टी प्रेस करना। जैसे ही टी प्रेस करेंगे और किस फिंगर से प्रेस करना है तो हमें ये बता रहा है कि लेफ्ट हैंड के फर्स्ट फिंगर से आपको टी प्रेस करना है, तो टी प्रेस करेंगे। टी प्रेस करने के बाद आपको स्पेस प्रेस करना है, स्पेस किससे प्रेस करना है, राइट हैंड के थंब से प्रेस करना है। उसके बाद आप अगर कोई भी गलत करते हैं तो आपको तुरंत इंडिकेट करता है कि आप गलत टाइप कर रहे हैं और किस फिंगर से क्या टाइप करना है, यहाँ पर ये बताता जा रहा है। ये करने के बाद हमारा क्या होगा, अभी एफ टी कर रहे थे, अभी टी। अब ये आपकी ऐसे करते करते आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। यहाँ पर आपको स्पीड वगैरह भी बताता जा रहा है, यहाँ से आप पोस्ट कर सकते हैं, स्टार्ट लर्निंग फिर से कर सकते हैं और यहाँ पर बहुत सारे लेसन दिए हुए हैं। इस सारे लेसन को अगर आप कर पाते हैं तो निश्चित रूप से आप जल्द से जल्द इवन 10 से 15 दिनों पे आप टाइपिंग सीख जाएंगे। आपको 1 से 1.5 घंटे डेली इस पर प्रैक्टिस करना होगा। तो आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं हैं जो एमपी हाई कोर्ट और किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं। और सीपीसीटी के लिए तो ये एग्जैक्ट ऐसा ही सॉफ्टवेयर पैटर्न है। सीपीसीटी के लिए आप इसी सॉफ्टवेयर को प्रेफर करें और वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगी। सॉफ्टवेयर की कॉस्ट 199 रुपीज़ है और इससे अच्छा सॉफ्टवेयर आपको मेरे हिसाब से कहीं नहीं मिलेगा, ये आपकी चॉइस होगी, ठीक है। तो और कोई प्रॉब्लम होती है तो मेरे नंबर यहाँ पर दिए हुए हैं, 2 नंबर, आप इन दोनों नंबर्स में किसी भी नंबर पे या तो डायरेक्टली आप हमें मेल करके भी अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, बेस्ट ऑफ लक।